चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। आधुनिक शिक्षा आज के समय में न केवल ज्ञान का अर्जन करने का एक तरीका है, बल्कि यह समाज और व्यक्तित्व के समग्र विकास का एक महत्वपूर्ण साधन बन चुकी है। समय के साथ शिक्षा के स्वरूप में बदलाव आया है और यह अब केवल पारंपरिक पद्धतियों तक सीमित नहीं रही है। वर्तमान में आधुनिक शिक्षा का उद्देश्य बच्चों को शैक्षिक ज्ञान से अधिक मानसिक, सामाजिक और भावनात्मक रूप से सक्षम बनाना है, ताकि वे समाज में सकारात्मक बदलाव ला सके और जीवन में सफलता प्राप्त कर सके। इसमें केवल लिखित परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने तक सीमित नहीं है, बल्कि इसमें बच्चों के व्यक्तित्व विकास, आलोचनात्मक सोच, रचनात्मकता और सामाजिक जिम्मेदारी पर भी जोर दिया जाता है। आधुनिक शिक्षा का मतलब अब यह नहीं कि बच्चों को केवल किताबों से ज्ञान प्राप्त हो, बल्कि यह उन सभी पहलुओं को भी शामिल करता है जो जीवन को बेहतर बनाने में सहायक होते हैं। पैरा आधुनिक शिक्षा का एक प्रमुख पहलू यह है कि यह व्यक्तित्व विकास पर भी ध्यान केंद्रित करती है। इसके तहत बच्चों को न केवल अकादमिक विषयों में सक्षम बनाने का प्रयास किया जाता है, बल्कि उन्हें अपने अंदर की छिपी प्रतिभाओं को पहचानने और उन्हें विकसित करने का भी अवसर मिलता है। इसके साथ ही बच्चों को सामाजिक और नैतिक मूल्यों से भी अवगत कराया जाता है, ताकि वे एक जिम्मेदार और संवेदनशील नागरिक बन सके। आजकल की शिक्षा प्रणाली में बच्चों को समग्र दृष्टिकोण से तैयार करने की कोशिश की जा रही है, जिससे वे शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक दृष्टि से सशक्त हो सके। इसके अलावा शिक्षा अब केवल छात्र को एक नौकरी के लिए तैयार करने तक सीमित नहीं रहती, बल्कि यह उसे समाज के प्रति जिम्मेदार और सक्रिय नागरिक बनाने का भी कार्य करती है। बच्चों को शिक्षा के माध्यम से यह बताया जाता है कि उनका व्यक्तित्व विकास और समाज में योगदान दोनों ही समान रूप से महत्वपूर्ण है। पैरा आधुनिक शिक्षा में तकनीकी उपकरणों का समावेश भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। आजकल बच्चों को केवल कक्षा में बैठकर पढ़ाई करने के बजाय विभिन्न डिजिटल माध्यमों के जरिए शिक्षा प्राप्त करने का अवसर मिलता है। स्मार्ट क्लासरूम, कंप्यूटर, इंटरनेट और विभिन्न डिजिटल उपकरणों का उपयोग बच्चों को दुनिया भर के ज्ञान तक पहुंच प्रदान करता है। यह तकनीकी शिक्षा को और भी प्रभावी और दिलचस्प बनाता है। बच्चों को इंटरनेट के माध्यम से केवल शैक्षिक सामग्री ही नहीं, बल्कि विभिन्न प्रकार की जानकारी भी प्राप्त होती है, जो उनके दृष्टिकोण को और व्यापक बनाती है। इस प्रकार आधुनिक शिक्षा केवल किताबों तक सीमित नहीं है, बल्कि यह बच्चों को वैश्विक दृष्टिकोण से सोचने और समझने की क्षमता भी प्रदान करती है। पैरा इसके साथ ही आधुनिक शिक्षा का एक और महत्वपूर्ण पहलू है समावेशी शिक्षा। इसमें बच्चों को उनके शारीरिक और मानसिक विकास के अनुरूप शिक्षा दी जाती है। विशेष रूप से विकलांग बच्चों के लिए विशेष व्यवस्था की जाती है, ताकि वे
भी सामान्य बच्चों की तरह शिक्षा प्राप्त कर सकें और अपनी क्षमताओं का विकास कर सकें। जैसे शैक्षिक संस्थाओं ने इस दिशा में कई प्रयास किए हैं, जिसमें विशेष बच्चों को समान अवसर देने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों की योजना बनाई गई है। समावेशी शिक्षा का उद्देश्य यह है कि हर बच्चे को उनकी स्थिति के अनुसार सर्वोत्तम शिक्षा मिले, ताकि वह अपनी पूरी क्षमता का विकास कर सके। पैरा आधुनिक शिक्षा में बच्चों को सामाजिक और सांस्कृतिक मुद्दों के प्रति जागरूक करना भी महत्वपूर्ण है। बच्चों को सिर्फ अपने व्यक्तिगत विकास पर ध्यान केंद्रित करने की बजाय उन्हें समाज की समस्याओं और चुनौतियों के बारे में भी बताया जाता है। आज के शिक्षा कार्यक्रमों में पर्यावरण संरक्षण, लैंगिक समानता, सामाजिक न्याय और मानवाधिकार जैसे विषयों को बच्चों के पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाया गया है। यह बच्चों में संवेदनशीलता और सामाजिक जिम्मेदारी की भावना पैदा करता है, ताकि वे बड़े होकर एक अच्छा और जागरूक नागरिक बन सके। इसके अलावा बच्चों को समाज में असमानता और भेदभाव के बारे में भी बताया जाता है, ताकि वे इन समस्याओं के समाधान के लिए सक्रिय रूप से योगदान दे सके। पैरा आधुनिक शिक्षा के तहत विद्यार्थियों को न केवल तथ्य और जानकारी याद करने की आदत डाली जाती है, बल्कि उन्हें अपने विचारों को स्वतंत्र रूप से व्यक्त करने, आलोचनात्मक दृष्टिकोण अपनाने और समस्याओं का समाधान निकालने की क्षमता भी विकसित की जाती है। इसे ध्यान में रखते हुए और अन्य शैक्षिक संस्थान इस बात पर जोर देते हैं कि बच्चों को ऐसी शिक्षा दी जाए जो उन्हें न केवल परीक्षा में अच्छे अंक लाने के लिए तैयार करे, बल्कि उन्हें जीवन में सफल होने के लिए आवश्यक कौशल और समझ भी प्रदान करे। बच्चों को यह सिखाया जाता है कि शिक्षा केवल नौकरी पाने का साधन नहीं है, बल्कि यह समाज और देश की प्रगति में योगदान देने के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण है। पैरा आधुनिक शिक्षा प्रणाली में खेलकूद, कला, संगीत और अन्य सह पाठ्यक्रम गतिविधियों को भी महत्व दिया जाता है। बच्चों को यह सिखाया जाता है कि केवल शैक्षिक विषयों पर ध्यान केंद्रित करना ही पर्याप्त नहीं है, बल्कि उनके मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य के लिए खेल और अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों में भी भाग लेना जरूरी है। खेलकूद और अन्य सह पाठ्यक्रम गतिविधियां बच्चों के शारीरिक विकास के साथ साथ उनकी टीम वर्क, नेतृत्व कौशल और अनुशासन की भावना को भी बढ़ाती है। यही नहीं, इन गतिविधियों के माध्यम से बच्चों में आत्मविश्वास और सहयोग की भावना का विकास भी होता है। इसके अलावा बच्चों को योग और ध्यान जैसी गतिविधियों के माध्यम से मानसिक स्वास्थ्य के प्रति भी जागरूक किया जाता है, ताकि वे मानसिक तनाव से निपटने और अपने जीवन को संतुलित ढंग से जीने में सक्षम हो सके। आजकल की शिक्षा प्रणाली में विद्यार्थियों को मूल्यांकन भी बदलाव की ओर बढ़ रहा है। पहले केवल परीक्षाओं और अंकों के आधार पर बच्चों को मूल्यांकन किया जाता था, लेकिन अब इसका दायरा बढ़ाकर समग्र मूल्यांकन किया जा रहा है। इसके तहत बच्चों की सामाजिक भागीदारी, उनकी
रचनात्मक सोच, उनके शारीरिक विकास और अन्य जीवन कौशल का भी मूल्यांकन किया जाता है। यह मूल्यांकन बच्चों के समग्र विकास को ध्यान में रखते हुए किया जाता है, जिससे यह सुनिश्चित होता है कि वे सिर्फ किताबी ज्ञान ही नहीं बल्कि जीवन की चुनौतियों से निपटने के लिए भी सक्षम हो। समाप्त।